Z1X लें या वीवो का Z1 Pro। हाँ गाइस, ये जो क्वेश्चन है अभी आप लोगों में बहुत थॉट्स में चल रहा होगा, बिकॉज अभी वीवो का Z1X लॉन्च हो चुका, तो अब यहाँ पे वीवो का Z1 Pro लें क्या ये लें, भाई क्या करें। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि वीवो का Z1X अच्छा है आप लोगों के लिए क्या वीवो का Z1 Pro। तो पूरा वीडियो देखिएगा, जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को लीजिए सब्सक्राइब तक आपने नहीं किया। आज का वीडियो स्टार्ट कर जो है वीवो का Z1X जो है गाइस, ये अभी लॉन्च हुआ है 16,990 की प्राइस रेंज में। 6GB रैम और 64GB वाला वेरिएंट, देन 6GB रैम 128 देखने मिल जाता है अराउंड 18,990 में, तो वो भी है। अब गाइस बात कर लेते हैं यहाँ पे दोनों फ़ोन की प्राइस रेंज। मैंने जैसे बताया Z1X की प्राइस है 16,990 एंड वहीं पे बात करते हैं वीवो Z1 Pro के बेस वेरिएंट की, उसकी है 14,990, तो 2,000 का फ़र्क है। तो यहाँ पे आपको 2,000 का फ़र्क देखने मिल जाएगा। बट मैं ये बोलूँगा कि आप वीवो का ही फ़ोन चाहते हो लेना तो 2,000 का एक्स्ट्रा पे करके ना अच्छा ही एक बार ले लो, तो ये मैं आपको राय दूंगा। चलिए इस बात कर लेते हैं अब यहीं पे इन दोनों फ़ोन के कुछ स्पेसिफिकेशन कंपैरिजन में। सबसे पहले बात करता हूँ मैं दोनों फ़ोन के डिज़ाइन के में। डिज़ाइन वाइज यार वीवो का Z1 Pro मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा जितना वीवो का Z1X अच्छा लग रहा है। उसके नए नए कलर्स हैं और अच्छे लग रहे हैं कलर्स। तो वीवो का Z1X ना मतलब डिज़ाइन वाइज दिखने वाइज तो यहाँ पर मुझे वीवो का Z1 Pro से बेटर दिखने मिलने वाला है, मगर दोनों में पॉलीकार्बोनेट ही है तो उसमें आपको कोई वो नहीं देखने मिलने वाला है। बात कर लेते हैं वाइज यहीं पे आप हमें यहाँ पे इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में दोनों के, तो कि डिस्प्ले यहाँ पे हम आ जाते हैं इस अपना वीवो Z1 Pro के बारे में। सबसे पहले तो यहाँ पे मिलता है 6.53 इंच का एक फुल एचडी प्लस डिस्प्ले जो एक IPS पैनल है, और यहाँ पे हमें पंच होल देखने मिल जाती है। वहीं पे हम जाते हैं वीवो के Z1X में, तो वहाँ पे मिलता है हमें 6.38 इंच का एक फुल एचडी प्लस का डिस्प्ले जो हमें एक सुपर फुल एचडी प्लस डिस्प्ले देखने मिलता है और सुपर एमोलेड पैनल देखने मिल जाता है, मतलब एमोलेड पैनल देखने मिल जाता है। तो बढ़िया डिस्प्ले यहाँ पे आप देखेंगे। तो वीवो के Z1 Pro में जो उतना अच्छा नहीं मिलता है, IPS पैनल है, पंच होल है, बट वहाँ पे आप जाते हैं वीवो की Z1X में तो वहाँ पर आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिलती है, एक फुल एचडी पर डिस्प्ले मिलता है, एमोलेड पैनल मिलता है एंड डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने मिलता है। तो ये आपको एक्स्ट्रा चीज़ें उस फोन में देखने मिल जाएंगी। बात कर लेते हैं यहीं पे आप यहाँ पे इन दोनों फ़ोन की चिपसेट के बारे में। दोनों में हमें स्नैपड्रैगन का 712 का चिपसेट देखने मिल जाता है जो बहुत ही बढ़िया चिपसेट है। आई थिंक आप लोगों को पता ही है कि इस चिपसेट के मामले में बहुत ही अच्छा है स्नैपड्रैगन 712। बात कर लेते हैं यहीं पे। हाँ मगर एक बात है कि मतलब आपको इसका जो वीवो का Z1 Pro है वो आपको 14,990 में स्नैपड्रैगन 712 दे रहा है बेस वेरिएंट में, मगर वहाँ पे वीवो का Z1X में ना तो थोड़ा महंगा है, मतलब 16,990 में आपको वो अपना बेस वेरिएंट के साथ दे रहा है स्नैपड्रैगन 712, तो ये आपको देखना पड़ेगा। बात कर लेते हैं कि यहीं पे आप दोनों फ़ोन की बात कर लेते हैं कि दोनों फ़ोन के कैमरास के बारे में, क्या कैमरास हमें फ़ोन में देखने मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले इस वीवो के Z1X के बारे में। तो यहाँ पे हमें जो मेन कैमरा मिलता है वो 48 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है सोनी का 582 वाला सेंसर के साथ। देन अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलेगा, डेप्थ सेंसर मिलेगा। वहीं पर हम आते हैं वीवो के Z1 Pro में, तो वहाँ पर हमें 16 पिक्सल का मेन सेंसर मिलता है, देन हमें अल्ट्रा वाइड डेप्थ सेंसर। तो मेरे हिसाब से कैमरा वाइज रियर में तो यहाँ पे वीवो का Z1X बेटर है वीवो के Z1 Pro से। सेल्फी में दोनों में हमें 32 मेगापिक्सल सेल्फी देखने मिल जाती है, बट वीवो का Z1 Pro में जो है वो हमें मिलता है एक पंच होल के साथ सेल्फी जो 32 मेगापिक्सल की। वहीं पे हम वीवो Z1X में जाते हैं तो वहाँ पे हमें 32 मेगापिक्सल मिलता है एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। तो ये आपको फ़र्क दोनों फ़ोन में देखने मिलने वाला है। बात कर लेते हैं कि यहीं पर आप दोनों इन फ़ोनों की बैटरी के बारे में, क्या बैटरी हमें इस फ़ोन में दोनों में देखने मिलने वाली है। तो मैं आपको बता दूँ वीवो के Z1 Pro में Z1 Pro जो है उसमें यहाँ पे 5000 mAh की बैटरी मिलती है, टाइप-C नहीं मिलता है और माइक्रो USB मिलता है। और यहाँ पे वहीं पे हम बात करते हैं वीवो Z1X के बारे में, तो वहाँ पे हमें 4500 mAh की बैटरी मिलती है, टाइप-C में मिलता है और फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है, जो 22.5 वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको उसमें मिलेगा। तो ये एक बहुत ही बढ़िया बात है, ये भी बहुत बड़ा प्लस पॉइंट आपको वीवो के Z1X में देखने मिल जा रहा है। सिर्फ 2000 एक्स्ट्रा पे करके आपको एमोलेड डिस्प्ले, इन डिस्प्ले मूवमेंट सेंसर, फास्ट चार्जिंग तो ये मिल रहा है। तो आई थिंक बहुत ही बढ़िया बात रहेगी। तो बैटरी बट वीवो Z1 Pro की बेटर है, बट यहाँ पे इसमें फास्ट चार्जिंग भी मिलता है। तो मैं आता हूँ तो वीवो का Z1X अच्छा है। बात कर लेते हैं UI, तो दोनों आपको एंड्रॉइड एंड आउट ऑफ द बॉक्स आने वाले हैं और ये दोनों फन टच OS के साथ रन करेंगे। एंड ये है पूरा कंपैरिजन यहाँ पे वीवो के Z1X और वीवो के Z1 Pro को। अब यहीं पे हम सीधी बात कर लेते हैं, मतलब कुछ आपको पॉइंट्स मैं बता देता हूँ कौन कौन को भाई वीवो का Z1 Pro लेना चाहिए और किन किन को वीवो का Z1X चाहिए। तो सबसे पहले तो प्राइस का 2000 का डिफरेंट हमें देखने मिल जाता है। तो जिनका प्राइस भाई मतलब आप को भाई 2000 आप एक्स्ट्रा पे कर सकते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा मिल जा रही हैं जो मैं बता देता हूँ। एमोलेड पैनल, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, वाटर ड्रॉप नॉच चाहिए तो वो भी यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगी। स्नैपड्रैगन 712 तो वहाँ पे मिल रहा है, बट यहाँ पे 48 मेगापिक्सल कैमरा देखने मिल रहा है एंड 22.5 वोल्ट का फास्ट चार्जर भी है। तो ये कुछ 4-5 चीज़ें हैं, मतलब 4 चीज़ें हैं जो मुझे लग रहा है इस फ़ोन में बहुत ही बढ़िया हमें देखने मिल रही हैं, जो वीवो के उस फ़ोन में आपको नहीं देखने मिल रही हैं, बट इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो उसमें मिल रही हैं। 2000 में आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ रहा है। आप मुझे कमेंट कर बताओ आप लोग क्या करोगे कि नहीं। मुझे तो अब वीवो का Z1 Pro इतना वो नहीं लग रहा, मतलब वैल्यू फॉर मनी, क्योंकि अब वीवो ने Z1X भी अच्छा स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है। तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बता देना गाइस आप लोग उस बारे में क्या लगता है। कि इस वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी तो जरूर वीडियो को लाइक भी कर दो और चैनल को सब्सक्राइब तक आपने नहीं किया, क्योंकि मैं आपके लिए
टेक से रिलेटेड डेली कंटेंट लाते रहता हूँ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।